हेलो दोस्तों, इजी टू लर्न बाय वी राकेश चैनल पर आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। हम अपने चैनल के माध्यम से बहुत सारे देवी देवताओं के कवच, स्तोत्र, सहस्त्रनाम आदि सरल करके लाने का प्रयास कर रहे हैं। आज हम आप लोगों के लिए श्री बटुक भैरव जी का एक अष्टोत्तर शतनाम स्तोत्र लेकर आए हैं। यह बटुक भैरव अष्टोत्तर शतनाम स्तोत्र की वीडियो का द्वितीय भाग है। इस भाग में हमने पूर्व पीठिका और नाना प्रकार के न्यास आदि और ध्यान मंत्र को रखा है। वीडियो की लंबाई को देखते हुए बटुक भैरव जी के शतनाम स्तोत्र का मूल पाठ वीडियो के प्रथम भाग में रखा गया है, तो आप प्रथम भाग भी अवश्य ही देखें। वैसे तो श्री बटुक जी के एक दो अन्य शतनाम स्तोत्र भी हैं, पर इसे श्री आपद्दुधारक बटुक भैरव स्तोत्र के नाम से जाना जाता है। श्री बटुक भैरव जी की पूजा आराधना बहुत ही साधकों के बीच लोकप्रिय है और किसी भी तंत्र मंत्र आदि की पूजन सिद्धि में भैरव जी की साधना और आराधना आवश्यक मानी जाती है। विशेषकर श्री दुर्गा जी, दश महाविद्या और अन्य माताओं की साधना में तो भैरव जी का नाम आना ही चाहिए। इस वीडियो में 3-4 तरह के ध्यान श्लोक आदि का समावेश किया गया है। नाना प्रकार के न्यास आदि भी हैं और फिर इनका अष्टोत्तर शतनाम स्तोत्र है। तो श्री बटुक भैरव जी के इस स्तोत्र के बारे में और अन्य ध्यान मंत्र आदि के बारे में पूरी तरह से जानकारी प्राप्त करने के लिए इस वीडियो के अंत तक आप हमारे साथ बने रहें। ओम श्री गणेशाय नमः। ओम श्री उमा महेश्वराभ्याम नमः। श्री गुरुवे नमः। श्री भैरवाय नमः। मेरु पृष्ठे सुखासीनं देवदेवं त्रिलोचनं शंकरं परिप्रच्छ पार्वती परमेश्वरम्। श्री पार्वती उवाच भगवन् सर्वधर्मज्ञ सर्वशास्त्र आगम आदिषु आपद्दुद्धारणं मंत्रं सर्वसिद्धिकरं परं सर्वेषां चैव भूतानां हितार्थं वाञ्छितं मया विशेष मत अस्तु राज्ञां वै शांति पुष्टि प्रसाधनम् अंगन्यास करन्यास देहन्यास समन्वितं वक्तुम् अर्हसि देवेश मम हर्ष विवर्धनम्। श्री शंकर उवाच शृणु देवी महामन्त्रम् आपद्दुद्धार हेतुकम् सर्वदुःख प्रशमनं सर्वशत्रुविनाशनम् अस्मार आदि रोगानां ज्वर आदीनां विशेषतः ज्वर आदि हर प्रकार के ज्वर आदीनां विशेषतः नाशनं स्मृतिमात्रेण मंत्रराजम् इमं प्रिये ग्रह रोग त्राणनां च नाशनं सुखवर्धनं स्नेहाद् वक्ष्यामि तं मंत्रं सर्वसारम् इमं प्रिये सर्वकामार्थदं पुण्यं राज्यं भोगप्रदं निरीनाम् आपद्दुद्धारणम् इति मंत्रं वक्ष्याम्यशेषतः। अब यहाँ इन श्लोक संख्या 9 और 10 में इनके बहुत ही प्रचलित मंत्र का वर्ण और बीज मंत्र है, तो उन विशेष शब्दों को ब्लू रंग से चिन्हित कर दिया गया है। प्रणवं पूर्वम उद्धृत्य देवी प्रणवम उद्धरेत। देवी प्रणव ह्रीम होता है। बटुकायेति वै पश्चाद आपद्दुद्धारणाय च कुरुद्वयम् यानी 2 कुरुद्वयम् ततः पश्चाद वटुकाय पुनः क्षिपेत। देवीं प्रणवम् उद्धृत्य मंत्रोद्धारम् इमं प्रिये मंत्रोद्धारम् इदं देवी त्रैलोक्य अस्य अपि दुर्लभम्
त्रैलोक्यस्य अपि दुर्लभम। तो जो ब्लू वाले शब्द चिन्हित किए गए हैं उनसे यहाँ पर मंत्र दिया गया है। पूरा का पूरा मंत्र लाल रंग से चिन्हित है। ओम ह्रीं बटुकाय आपद्दुधारणाय कुरु कुरु बटुकाय ह्रीं। यह भगवान श्री बटुक भैरव जी का बहुत ही प्रचलित मंत्र है। अप्रकाश्यम इमं मंत्रम सर्वशक्ति समन्वितम अस्मरणाद एव मंत्रस्य भूत प्रेत पिशाच का विद्रवन्त्य अतिभीता वै काल रुद्रादीव द्विजा पठेद्वा पाठयेद्वापि पूजयेद्वा अपि पुस्तकम् अग्नि चौर भयं तस्य ग्रहराज भयं तथा न च मारी भयं किंचित सर्वत्र एव सुखी भवेत्। आयुर आरोग्यम ऐश्वर्यम पुत्र पौत्र आदि संपदः भवन्ति सततं तस्य पुस्तकस्या अपि पूजनात्। न दारिद्र्यं न दौर्भाग्यं न आपदां भयम् एव च। नापदाम भयमेव च को न आपदाम भयम एव च स्पष्ट बोले। श्री पार्वती उवाच य एष भैरवो नाम आपद्दुधारको मतः त्वया च कथितो देव भैरवः कल्पवित्तमः तस्य नाम सहस्राणि अयूतान्य अर्बुदानि च सारं समुद्धृत्य तेषां वै नामाष्ट शतकं वद। नामाष्ट नाम अष्ट के लिए आया है, नाम अष्ट शतकम 108 नाम। वै नामाष्ट शतकम वद यानी संकीर्तयन् मर्त्यः सर्व दुख विवर्जितः सर्वान् कामान् अवाप्नोति साधकः सिद्धिम् एव च। ईश्वर उवाच शृणु देवी प्रवक्ष्यामि भैरवस्य महात्मनः आपद्दुधारकस्य इदं नामाष्ट शतम् उत्तमम्। नामाष्ट नाम अष्ट शतम 108 नाम। नामाष्ट शतम् उत्तमम् सर्व पाप हरम पुण्यम सर्व आपत्ति विनाशनम सर्व कामार्थदम देवी साधकानां सुखावहम सर्व मंगल मांगल्यम सर्वोपद्रवनाशनम आयुष्करम पुष्टिकरम श्रीकरम च यशस्करम। यशस्करम यशकरम भी बोल सकते हैं। नामाष्ट शतकस्यास्य छंदो अनुष्टुप प्रकीर्तितः बृहदारण्यको नाम ऋषिर देवो अथ भैरवः लज्जा बीजम इति बटुकामेति शक्तिकं प्रणवः कीलकं प्रोक्तम इष्ट सिद्धौ नियोजयेत्। बगल वाली लाइन देखें जो लाल रंग से है। प्रोक्तम इष्ट सिद्धौ नियोजयेत् अष्टबाहुं त्रिनयनम इति बीजम समाहितः शक्ति ह्रीं कीलकम शेषम इष्ट सिद्धौ नियोजयेत्। लाल वाले शब्द शेष मिष्ट सिद्धौ शेषम इष्ट सिद्धौ नियोजयेत् स्पष्ट बोले। अब इन्हीं श्लोकों पर आधारित विनियोग का मंत्र है। ओम अस्य श्रीमद् आपद्दुधारक बटुक भैरव अष्टोत्तर शतनाम स्तोत्रस्य बृहदारण्यक ऋषि अनुष्टुप छंदः श्रीमद् आपद्दुधारक बटुक भैरवो देवता बम बीजम ह्रीं बटुकाय इति शक्ति प्रणवः कीलकम ममाभीष्ट सिद्ध्यर्थे जपे विनियोगः। ममाभीष्ट मम अभीष्ट भी बोल सकते हैं, अपने अभीष्ट की सिद्धि के लिए। इसके बाद ऋष्यादि न्यास शुरू होता है। ऋष्यादि न्यासः श्री बृहदारण्यक ऋषये नमः शीर्षि
अनुष्टुप छंद से नमः मुखे। श्री बटुक भैरव देवताय नमः हृदये। ओम बम बीजाय नमः गुह्ये। ओम ह्रीं वटुकायेति शक्तये नमः पादयोः। ओम कीलकाय नमः नाभौ। विनियोगाय नमः सर्वांगे। इति ऋष्यादि न्यासः। इति यानी समाप्त, तो ऋष्यादि न्यास यहाँ पर समाप्त होता है। अब करन्यासः यानी हाथों का न्यास। ओम ह्रां वाम ईशानाय नमः अंगुष्ठाभ्याम नमः। ओम ह्रीं वीं तत्पुरुषाय नमः तर्जनीभ्याम नमः। ओम ह्रूं ऊं अघोराय नमः मध्यमाभ्याम नमः। ओम ह्रैं वैं वामदेवाय नमः अनामिकाभ्याम नमः। ओम ह्रौं वौं सद्योजाताय नमः कनिष्ठिकाभ्याम नमः। ओम ह्रः वः पंचवक्त्राय महादेवाय नमः करतल कर पृष्ठाभ्याम नमः। इति करन्यासः। करन्यास समाप्त होता है। यहाँ पर विशेष रूप से ध्यान दें, करन्यास में भगवान शिव के पंच शिव जो हैं, ईशान, तत्पुरुष, अघोर, वामदेव और सद्योजात, और एक साथ जो उनका रूप है पंचवक्त्र, पंचमुख वाले महादेव, तो इन सभी का नाम आया है और इससे करन्यास किया गया है। अथ हृदयादि न्यासः। ओम ह्रां वाम ईशानाय नमः हृदयाय नमः। ओम ह्रीं वीं तत्पुरुषाय नमः शीर्षे स्वाहा। ओम ह्रूं ऊं अघोराय नमः शिखायै वषट्। ओम ह्रैं वैं वामदेवाय नमः कवचाय हुम्। ओम ह्रौं वौं सद्योजाताय नमः नेत्रत्रयाय वषट्। ओम ह्रः वः पंचवक्त्राय महादेवाय नमः अस्त्राय फट्। इति हृदयादि न्यासः। अब यहाँ पर देह न्यास भी दिया गया है। यह सारे न्यास बटुक भैरव जी की पूजा अर्चना में बहुत ही आवश्यक है। अथ देह न्यासः। भैरवं मूर्धिन् विन्यस्य ललाटे भीम दर्शनम् नेत्रयोर्भूतहननं सारमेयानुगं भ्रुवोः कर्णयोर्भूतनाथं च प्रेतबाहुं कपोलयोः नासाष्ठयोश्चैव नासाओष्ठयोश्चैव। दिक्कत हो तो धीरे धीरे बोल लें। नासाओष्ठयोश्चैव तथा भस्मांगम सर्प विभूषणम अनादिभूत भाष्य च शक्ति हस्तखले न्यसेत्। अस्कंधयोर्दैत्य शमनं बाहवोर अतुल तेजसः पाण्योः कपालिनं न्यस्य हृदय मुंडमालिनं शांतं वक्षस्थले न्यस्य अस्तन्योः कामचारिणम् उदरे च तथा तुष्टं क्षेत्रेशं पार्श्वयोस्तथा या पार्श्वयोः तथा समान है। क्षेत्रपालम पृष्ठदेशे क्षेत्रज्ञं नाभिदेश के पापौघनाशनम कट्याम बटुकम लिंगदेश के गुदे रक्षाकरम न्यसेत तथा उर्वोर रक्तलोचनम जानुनोर घुरघुरारावम जंघयो रक्तपानिनम गुल्फयोः पादुका सिद्धम पादपृष्ठे सुरेश्वरम आपादमस्तकं चैव आपद्दुधारकं तथा पूर्वे डमरुहस्तं च दक्षिणे दंडधारिणम् खड्गहस्ते पश्चिमायां घंटावादिनम् उत्तरे आग्नेयायाम् अग्निवर्णम्
आग्नेययाम अग्निवर्णम च नैऋत्ये च दिगंबरम वायव्याम सर्वभूत अस्थम ईशान्ये चाष्ट सिद्धिदम। चाष्ट सिद्धिदम च अष्ट सिद्धिदम के लिए है। ऊर्ध्वम खेचारिणम न्यस्य पाताले रौद्र रूपिणम एवं विन्यस्य स्वदेहस्य षडंगेषु ततो न्यसेत। यहाँ पर कहा गया है अपने देह का न्यास करने के बाद फिर षडंग न्यास करना है। एवं विन्यस्य स्वदेहस्य षडंगेषु ततो न्यसेत। रुद्रम मुखोष्ठयोर्न्यस्य। मुखोष्ठयोर्न्यस्य या मुख ओष्ठयोर्न्यस्य, मुख और होंठ। मुख ओष्ठयोर्न्यस्य तर्जन्योश्च दिवाकरम। शिवम मध्यमयोर्न्यस्य नासिकायां त्रिशूलिनम। ब्रह्माणं तु कनिष्ठिक्याम स्तन्योस्त्रिपुरांतकम। स्तन्योस्त्रिपुरांतकम को स्तन्योः त्रिपुरांतकम भी बोल सकते हैं। मांसासिनम कराग्रे तु कर पृष्ठे दिगंबरम। अब भगवान भैरव के नाम से न्यास करना है। अथ नामांग न्यास हृदय भूतनाथाय आदिनाथाय मूर्धनि आनंद पाद पूर्वाय नाथाय च शिखासु च सिद्ध सामरनाथाय कवचम विन्यसेत। ततः सहजानंदनाथाय न्यसेन नेत्रत्रयेषु च परमानंदनाथाय अस्त्रं चैव प्रयोजयेत्। एवं न्यास विधिं कृत्वा यथावत् तद अनंतरम तस्य ध्यानं प्रवक्ष्यामि यथा ध्यात्वा पठेन नरः। तो यहाँ तक न्यास आदि की प्रक्रिया बताई गई है। इसके बाद इनका ध्यान प्रारंभ होता है। अब यहाँ पर ध्यान मंत्र देखें, लाल वाले सरल करके रिपीट किए गए हैं। लाल वाले देख लें। शुद्ध स्फटिक संकाशम नीलांजन संप्रभम अष्टबाहुम त्रिनयनम चतुर्बाहुम द्विबाहुकम दंष्ट्राकरालवदनम नुपुरारव संगकुलम भुजंगमेखलं देवम अग्निवर्णम शिरोरुहम दिगंबरम कुमारी ईशम। ऊपर देखे कुमारीशम लिखा गया है, तो कुमारी ईशम कुमारी देवता के ईश भी हैं। दिगंबरम कुमारी ईशम बटुकाख्यम महाबलम खट्वांगम असीपाशम च शूलम दक्षिण भागतः डमरुम च कपोलम च वरदम भुजगम तथा अग्निवर्णम समोपेतम सारमेय समन्वितम ध्यात्वा जपेत सुसंस्पृष्टः सर्वान् कामान अवाप्नुयात्। अब यहाँ पर मंत्र महारणव तंत्र से सात्विक ध्यान दिया गया है। लाल वाले देखें। वंदे बालम स्फटिक सदृशम कुंडलोभासितांगम दिव्याकल्पैर्नवमणिमय किंकिनी नुपुराढय दीप्ताकारं विशद्वसनं सुप्रसन्नं त्रिनेत्रं हस्ताग्राभ्यां बटुकेशं शूलदंडैर्दधानम्। अब यहाँ पर राजस ध्यान दिया गया है। उद्यद भास्कर सन्निभं त्रिनयनं रक्तांग राग स्त्रजम् अस्मेरास्यं वरदं कपालं अभयं शूलं दधानं करः नीलग्रीवं उदारं भूषण युतं शीतांशुखण्डोज्ज्वलं बंधुकारुण वाससं भयहरं देवं सदा भावये। यहाँ पर उनका तामस ध्यान दिया गया है। ध्यायेन नीलाद्रिकांतिम
शशि शकलधरं मुण्डमालं महेशं दिग्वस्त्रं पिङ्गलाक्षं डमरुमथ श्रीनिं खड्गपाश अभयानि नागं घण्टां कपालं करसरसीरुहैर्बिभ्रतं भीमदंष्ट्रं करसरसीरुहैर्बिभ्रतं भीमदंष्ट्रं दिव्याकल्पं त्रिनेत्रं मणिमयविलसत्किङ्किणीनूपुराढयम् इति ध्यानत्रयम्, यानी 3 तरह का ध्यान यहाँ खत्म होता है, मतलब इसके पहले खत्म हो गया। इति ध्यानत्रयम्। अब भगवान शिव ध्यान के बारे में बताते हैं। सात्विकं ध्यानम् आख्यातञ्च चतुर्वर्ग फलप्रदम् राजसं कार्यशुभदं तामसं शत्रुनाशनम। सात्विक ध्यान से चतुर्वर्ग फल की प्राप्ति होती है, राजस ध्यान से सारे कार्य आदि शुभ होते हैं और तामस ध्यान से शत्रु का नाश होता है। सात्विकं ध्यानम् आख्यातञ्च चतुर्वर्ग फलप्रदं राजसं कार्य शुभदं तामसं शत्रुनाशनम। ध्यात्वा जपेत्सु संहृष्टः सर्वान् कामान् अवाप्नुयात् आयुरारोग्यम ऐश्वर्यम सिद्ध्यर्थम विनियोजयेत्। अब इतने ध्यान न्यास आदि के बाद बटुक भैरव जी का अष्टोत्तर शतनाम स्तोत्र प्रारंभ होता है। तो इसके लिए आप वीडियो का प्रथम भाग देखें। वीडियो के प्रथम भाग में श्री बटुक जी का अष्टोत्तर शतनाम स्तोत्र और फल श्रुति दी गई है। धन्यवाद।